नमस्ते प्रणाम। आज आप लोगों को हमारे चैनल पर स्वागत है। आज बात की जाएगी जो मौसम चेंज या बारिश की वजह से जो बच्चों को खांसी या बड़ों को खांसी होती है उसके बारे में। आप लोगों के सामने पेश है अस्थाकाइन एलएस। ये खांसी के लिए बहुत ही बेस्ट दवाई है। इसमें लियोसुटामॉल, अम्ब्रोसिलस, हाइड्रोक्लोराइड ये सारे फार्मूले आते हैं। शुगर फ्री है और इसको मैन्युफैक्चर मैनकाइंड कंपनी से होता है। इसका MRP लागू पड़ता है 108 रुपये। बहुत ही अच्छा खांसी का सिरप है। इसका यूज ऐसे करना है, बच्चों को 5-5 ml दिन में 3 बार देना है और अगर जब 15 साल से प्लस में है तो 10-10 ml दिन में 3 बार यूज कर सकते हैं।